आज बनाई है मैंने अदरक और गुड़ की कैंडी, जो हमें सर्दी जुकाम खांसी और सर्दियों में इम्यूनिटी बढ़ाने के लिए काफ़ी फ़ायदा देती हैं। और इसके लिए हमने 200 ग्राम अदरक लिया है। इसको गैस पर लो फ्लेम पर बहुत अच्छे से भून लेंगे दोनों साइड से। जब हमारी अदरक भुन जाएगी तो इसको हम चाकू की मदद से अच्छे से इसको छील लेंगे। जहाँ से ना छिले वहाँ से इस तरह से आप तोड़ देना, और इसको हर तरफ से छीलने के बाद साफ़ पानी में डालकर अच्छे से खूब रगड़ के धुल लेंगे। और धुलने के बाद हमने अपनी अदरक के काफ़ी छोटे छोटे पीसेस कर दिए हैं, ये देखिए, जिससे हमें पीसने में परेशानी ना हो। फिर इसको हम डाल देंगे मिक्सर में। इसको मिक्सी जार में डालने के बाद इसका हम स्मूथ सा पेस्ट बना लेंगे। जब आप पेस्ट बनाएं तो उसमें ज़्यादा पानी ना डालें, 2 से 3 चम्मच ही पानी डालें। और हमारा पेस्ट तैयार है। फिर हमने एक कढ़ाई रखी है, कढ़ाई में हम इसका पेस्ट डालेंगे। और आप इसको ना नॉन स्टिक की कढ़ाई में बनाना, तो इससे चिपकेगा नहीं पेस्ट। मैंने ये वाली रख रखी है। और इसको पेस्ट को 2 मिनट हम चलाएंगे। फिर इसमें हम गुड़ डाल देंगे। अगर हमारा अदरक का पेस्ट 1 कप है तो हमें 2 कप गुड़ डालना है, हमें डबल डालना है, क्योंकि अदरक काफ़ी तीखी होती है। और इस तरह से गुड़ नहीं डालेंगे तो बच्चे खाना कम पसंद करते हैं। और गुड़ डालने के बाद इन दोनों को मेल्ट कर लेंगे। पता है, मुझे भी सर्दी और खांसी हो रही है। मैंने अपने लिए ये बनाया था, तो मैंने कहा क्यों ना आपके साथ मैं इस नुस्खे को शेयर करूं, तो आप भी इस तरह से बनाना, बहुत ही अच्छी लगती है। और देखिए, ये हमारा मेल्ट हो जाएगा जब अच्छे से, तो इसमें हम डालेंगे अपना हल्दी पाउडर, और डालेंगे इसमें हम काली मिर्च का पाउडर और नमक काला, और थोड़ी सी इसमें 1 पिंच हींग डाल लेना आप, मैं डालना भूल गई हूँ। और इस तरह से, क्योंकि हींग और नमक ये सब हमें बहुत डाइजेशन में हमें फ़ायदा देता है। कभी हमारा जी मिचलाता है, उल्टी सी लगती है, तब भी आप इस कैंडी को खा लें, बहुत ही अच्छी, बहुत फ़ायदा देती है ये हमें। अपने बच्चों को इस तरह से खिलाएं तो हमारे बच्चे खा लेते हैं, वैसे अदरक नहीं खाना चाहते हैं। देखिए, इसको चलाते हुए जब हमारा पेस्ट बिल्कुल थिक हो जाएगा ना, तब इसको निकाल लेंगे। और बिल्कुल ठंडा होने के बाद इस तरह से गोलियां बना लेंगे। गोलियां हमारी, इसके बाद मैंने चीनी का ये पाउडर रखा है, इस तरह से हम इस पर इसलिए लपेट देंगे जिससे हम अपनी कैंडी रखें एक जगह, तो ये चिपकेंगी नहीं और देखने में काफ़ी अट्रैक्टिव लगती हैं, जिससे हमारे बच्चे खाना बहुत अच्छे से पसंद करते हैं इनको। और मेरी वीडियो आपको पसंद आए तो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब करना मेरे चैनल को। और आप इस सर्दियों आप भी बना कर रखें, ये कैंडी बहुत अच्छी लगती है। आपके बच्चों का इम्यूनिटी पावर काफ़ी अच्छी रखेंगी ये, क्योंकि इसमें कुछ भी ऐसा नहीं है। अदरक बहुत ही फ़ायदा करती है हमें। थैंक यू।